وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. محترم ساتھیو، علماء کرام، حاضرین کرام اور دوسرے تمام سامعین حضرات، رمضان المبارک کا مہینہ بڑے آسانی سے، سکون سے گزر رہا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام ہے. جس نے اس کے اندر جتنا فائدہ اٹھا لیا وہ اس کا ہے، اور جس نے اس کو اپنے ہاتھوں سے جانے چھوڑ دیا وہ اس کا خسارہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ہم دعا کریں کہ بقیہ دنوں کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیاں بٹورنے اور اکٹھا کرنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے. رمضان کا مہینہ در حقیقت قرآن کا مہینہ ہے. رمضان کا مہینہ عبادتوں کا مہینہ ہے. رمضان کا مہینہ روزے کا مہینہ ہے. رمضان کا مہینہ صدقہ خیرات کا مہینہ ہے. رمضان کا مہینہ جد و جہد کا مہینہ ہے. رمضان کا مہینہ دعوت و تبلیغ کا مہینہ ہے. رمضان کا مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے کمر بستہ ہونے کا مہینہ ہے، اور رمضان کا مہینہ خروج فی سبیل اللہ کا مہینہ ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دنوں کے اندر جو ہم جسے گزر رہے ہیں، ان دنوں کے اندر اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عظیم الشان کامیابیوں سے نوازا ہے. بدر کے میدان میں 313 مسلمانوں نے 1000 کے لشکر کو دھول چٹایا، اور اسی طرح دوسرے نمونے کے طور پر ہم دیکھتے ہیں فتح مکہ کے موقع پہ وہ نبی کسی وقت اپنے ساتھ بہت کم لوگوں کو دیکھتے تھے، ان کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 10,000 کے عظیم الشان سپاہیوں کے جان نثار لوگوں کے مجموعے کو جمع کر دیا. وللہ الحمد والمنہ. تو اس مناسبت سے جب ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں، تو میں نے مناسب سمجھا کہ فتح مکہ کی کچھ جھلکیاں میں حضرات کے سامنے رکھوں، جو اسلامی تاریخ کے اندر ایک عظیم الشان کامیابی ہے، کارنامہ ہے. ابن قیم رحمہ اللہ نے اس کو مختصر الفاظ میں واضح کرتے ہوئے کہا کہ یہ وہ دن ہے جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے گھر کو، جہاں 360 بت رہتے تھے، شرک کا گڑھ بن چکا تھا، اس کو اپنے آخری نبی کے ہاتھوں، ان کے ساتھیوں کے ہاتھوں اور ان کے جد و جہد کے نام پر آزاد کروایا. یقیناً یہ بہت بڑا دن ہے جو تمام لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، ان کو پہچانتے ہیں، ان کا حق بنتا ہے کہ اس طرح کی عظیم الشان دن کو سیلیبریٹ کریں. یعنی الگ طور پر کوئی فنکشن منانا نہیں، بلکہ اس کو ذکر و خیر کر کے اس کی بھلائیوں کو، اس کی کامیابی کے اصول کو اور کامیابی کے نتائج کو پکڑنے کی فکر کریں، اور اپنی زندگیوں میں ان کو لانے کے بعد اپنی اور زندگی کو اچھی کرنے کی کوشش کریں. یہاں ایک چھوٹی بات میں عرض کر دینا چاہتا ہوں. جس طرح قرآن مجید ایک خاص موضوع ہے، حدیث شریف ایک موضوع ہے، اصول الدین ایک موضوع ہے، اصول فقہ ایک موضوع ہے، اسی طرح سیرت مبارکہ بھی ایک موضوع ہے. لہذا وقتاً فوقتاً ہم لوگوں کو سیرت سے بھی استفادہ کرنا چاہیے، اس کا مطالعہ کرنا چاہیے، اس کے استنباطات سے جو ہے اپنے آپ کو، اپنے اعمال کو روشن کرنے کی جد و جہد اور محنت لگاتار ہوتی رہنی چاہیے. اسی کا نتیجہ بھی ہے، آپ دیکھتے ہیں جتنے بھی مدارس ہیں وہاں سیرت کا بھی ایک موضوع ہوتا ہے، خاص طور پر کتابیں اس سلسلے میں پڑھائی جاتی ہیں. یہاں ایک اور چیز میں آپ کے سامنے عرض کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہتا ہوں. اپنا موضوع کا اعلان کرنے سے پہلے وہ یہ ہے کہ ہم سیرت پاک کیوں پڑھیں. سیرت پاک حقیقت میں جس کو ہم
किसी इंसान की जिंदगी के हालात कहते हैं, सवाने कहते हैं, उसका मजमुआ कहते हैं। तो सीरत का लफ्ज जब इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर एक किस्म का तकद्दुस आ जाता है, जहां हम हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को जोड़ देते हैं। इनके अलावा दूसरे लोग जो होती हैं तो उनकी जिंदगियों को हम उर्दू जबान के अंदर जो है सवाने का लफ्ज ये इस्तेमाल करते हुए सीरत को अलाहिदा कर देते हैं। जब सीरत को हम पढ़ते हैं तो हमारे पास दरहकीकत क्या चीजें होती हैं, तो जैसा कि मैंने आपके सामने कहा कि सीरत पढ़ते हैं तो सीरत में सबसे पहले इंसान की जिंदगी को पढ़ा जाता है, ये जानने के लिए कि उसकी जिंदगी 60 साल या 70 साल या 80 साल जो भी थी, इस उम्र के अंदर उसने कौन से नशेब फराज देखे, कौन सी कामयाबियां देखी, उन कामयाबियों के लिए उसने कौन से जिद्दोजहद लगाए और क्या क्या उसने किया, ताकि उसके जरिए से हम यकीनी तौर पर जो है एक अच्छी चीज को एक मिसाल को हासिल कर सकें। तो दूसरी बात यहाँ एक बात अर्ज करने की, उसके साथ जोड़ने की है कि हम कलिमा शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में तो बहुत लंबी बातें अकीदे के मौजू पे चलती रहती है, जब मोहम्मद रसूलुल्लाह की बात आती है तो यहाँ एक बहुत अहम बात ये होनी चाहिए कि वो मोहम्मद कौन है जिनको हम रसूलुल्लाह बोलते हैं हमारे शहादा में, और उसको बोले बगैर हमारा इस्लाम मुकम्मल नहीं हो सकता, तो उनकी जिंदगी को जानना भी हमारे लिए जरूरी है। एक मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है जो इस्लाम से पहले, इस्लाम के आने से पहले उनकी जिंदगी थी, और एक मोहम्मद रसूलुल्लाह है जो इस्लाम के आने के बाद उनके वफात पाने तक की जिंदगी हमारे साथ जुड़ जाती है। तो सीरत के अंदर ये दूसरा पहलू भी कामयाबी के साथ आगे बढ़ता है, हमारी जिंदगियों के अंदर रोशनी भरता है। तीसरी चीज इससे जुड़ी हुई हमारे पास ये होती है, जमाना बदलता है, जमाने के साथ फितने बदलते हैं, जमाने के साथ जाहिल उलमा की खेप बढ़ती जा रही है, नई नई फसलें उनकी आ रही है। अब उसके अंदर हमारे को बुनियादी तौर पर कुरान मजीद को समझने, कुरान मजीद के हकामात को इस्तेमाल करने, कुरान मजीद के उलूम से इस्तेफादा करने के लिए ढारस का काम अगर कोई चीज कर सकती है तो वो सीरत नबवी है। लिहाजा आदमी को सीरत नबवी जरूरी तौर पर पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। दूसरी बात, अब मैं आप हजरात से अपने मौजू का ऐलान करता हूं, वो ये है सीरत नबी से लेते हुए हमारी ये चीज जिसको हम गजवाए फतेह मक्का कहते हैं। गजवा तो हम जानते हैं वो लड़ाई जिसके अंदर हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफ्स नफीस शरीक हुए थे, और जिसके अंदर आप शरीक नहीं हुए, किसी को भेज दिए, तो उसको आमतौर पर जो है सरिया कहते हैं तारीख लिखने वाले लोग। तो अब ये चीज जो है फतेह मक्का जो गजवा हुआ उसके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक की रोल अदा किए, एक माहिर की हैसियत से, एक हाई कमांडर की हैसियत से, और एक मैदान जंग के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो सलाहियतें हैं वो खुलकर आई, तो ये जो है सो पहली लड़ाई है जिसके अंदर ये सब चीजें हम देखेंगे। आगे जब चलेंगे तो इंशाल्लाह उनका चौकसर तस्करा हो जाएगा। इब्तिदा में मैं एक छोटा खाका आप हजरात के सामने दे देना चाहता हूँ, ताकि कोई आदमी बाद में हमारे से रुख्सत होना चाहे तो वो इस खाके के साथ रुख्सत हो सकता है। ये है फतेह मक्का का वाकया, और ये है 20 रमजान को, बाज जो है मुअर्रिखीन ने 17 रमजान को और बाज लोगों ने 10 और 26 रमजान के बीच में अलग अलग तारीखें हमारे सामने पेश की हैं। तो लिहाजा मैं मुख्तसर तौर पर इसको रमजान ही के साथ जोड़ लेता हूँ। रमजान के अंदर पेश आया और ये 8 हिजरी का मामला था। इसमें रसूल सल्लम के साथ 10,000 की खूबसूरत लश्कर थी, और जो है ये लोग जो है मक्के के ऊपर कामयाबी हासिल करने के अंदर कामयाब हो गए, और इसके दौरान जो है मुसलमानों के 2 आदमी शहीद हुए और कुफार के 14 मुश्रिकीन कत्ल किए गए, जहन्नम नसीब किए गए। तो इस तरह ये कामयाबी जब हो गई
तो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बड़े दुश्मनों के अंदर जो थे तो उनकी तादाद के अंदर बस तकरीबन ऐसा कहिए कि हाथी निकल गया और दुम बाकी रह गया। तो इस तरह दुश्मनों की जो है लिस्ट जो है छोटी हो गई। तो यह है उसका मुख्तसर ये खाका। अब रहिए इसके पस मंजर के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो ये बहुत अहम चीज है कि फतेह मक्का का पस मंजर हमारे जहन में होना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है 6 हिजरी के अंदर अपने ख्वाब को पूरा करने की ख्वाहिश से मदीना से रवाना हुए मक्का को उमरा के इरादे से, और हुदैबिया के मौके के ऊपर जो जगह में जो है दुश्मनों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक दिया। ये रोकना यकीनन जाहिरी तौर पर रोकना था, मगर अंदरूनी और मानवी तौर पर यह खूबसूरत कामयाबी थी। और उस कामयाबी के अंदर मुसलमानों को जो है क्या हुआ, काफिरों ने मुसलमानों के साथ एक मुआहदा किया। मुआहदा किया, मैं किसी भाई से जरा मैं गुजारिश करना चाहूंगा, इस मुआहदे का सबसे बड़ा फायदा मुसलमानों को किस हैसियत से हुआ, कोई आदमी जवाब दे दे तो, ताकि जो है मैं जल्दी जल्दी आगे बढ़ जाऊं। चले, तो कोई भाई जवाब नहीं दे रहे हैं। तो जो है मुसलमानों को सबसे बड़ी कामयाबी ये हुई, कल तक मुसलमानों के ऊपर हमला बोलने, उनको लड़ने, उनका उनकी ईंट से ईंट बजा देने और मुसलमानों को तबाह ताराज कर देने के लिए जो लोग खड़े हुए थे, उन्होंने मुसलमानों को अपने मद्दे मुकाबिल ये खूबसूरत पार्टी और एक खूबसूरत जमात और खूबसूरत मुल्क या खूबसूरत जो है सियासी ग्रोह की हैसियत से कबूल किया। तुम और हम दोनों मद्दे मुकाबिल हो गए, आमने सामने हैं, हमारी ताकत तुम्हारी ताकत दो ताकतें हैं, हमारी ताकत को कबूल कर रहे हैं, ये सा मामला पेश आ गया। और फिर उसके अंदर जो मुआहदे के अंदर बातें लिखी गई थी उनमें से एक बात ये थी कि कोई भी कबीला अपने सहूलत से, अपनी आजादी से, या तो कुरैश को अपना जो है रहनुमा मान सकता था, या तो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान सकता था। इस शर्त के बाद कबाइल के अंदर एक किस्म की आजादी मिली, तो बनू खुजा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने हलीफ होने का मुआहदा कर लिया। एट द सेम टाइम बनू बकर ने कुरैश को अपना सरगना या सरदार माना, उसको लीडर मान लिया। मान ले, जो चाहे कर लो, अपनी जगह सुकून से रहो, ना लड़ो ना लड़ाओ, खामोश रहो। इस तरह का माहौल चंद दिन चलता रहा, मगर इत्तेफाक ऐसा हुआ कि बनू बकर के लोगों ने वतीर नामी एक जगह के अंदर बनू खुदा के लोगों को पकड़ा और उन लोगों को जो है अपने पुराने किसी हिसाब के तहत जो है उन पर हमला कर दिया। हमला कर देते अपनी जगह तो वो ठीक थी बात, मगर इन्होंने क्या किया, दुश्मनों ने कुरैश की मदद ली, कुरैश से हथियार लिए, कुरैश से अफराद लिए, कुरैश से लॉजिस्टिक लिया, कुरैश से क्या क्या ताउन लिया, ले लिया और जाके उनके ईंट से ईंट बजा दी। और उन लोगों ने जो है क्या किया, अपने को अच्छों के तैयार नहीं थे, अचानक हमला हो गया तो वो लोग क्या किए, हमारे को एक ही चीज बचा सकती है, वो है हरम में दाखिल होना। इस वजह से वो हरम के दायरे के अंदर घुस के दौड़ के आ गए। आने के बाद पलट के खड़े हुए और बोला कि भाई हम लोग हरम में दाखिल हैं, तुम तलवारें अंदर करो। तो उनका सरदार जो था बनू खुदा का, उसका नाम नौफल था, और उसने कहा अल्लाह के बारे में क्या बात कर रहे जी, अल्लाह को बाद में रखो, पहले लड़ाई कर काम करें दो हमारे को। बोल के वो अल्लाह सुबहान तआला जिसने इस इलाके को जो है हरम ठहराया, बोल के जिसको वो लोग भी मानते थे, जिसका वास्ता जो है बनू खुदा दे रहे थे, उन्हें उठा के फेंक दिया। अगर आप लोग इजाजत दिए तो मैं जो है यहाँ पे मौजूदा हालात के अंदर अल्लाह सुबहान तआला के बारे में लोग जबान कैसा फेंकते हैं उसकी एक मिसाल देना चाहता हूँ। यहाँ हिंदुस्तान के अंदर बहुत सारे लोग जो है बरेलवी लोग होते हैं, और उनमें से जो है एक रजवी नाम के बरेलवी साहब हैं, और वो उनके सामने बात आई थी कि बगदाद के अंदर कुछ आजकल जो है हालात, सियासी हालात बदल रहे हैं, परेशानियां हो रही हैं। तो उस वक्त जो है किसी जो है एक साहब ने जो हालदीस से ताल्लुक रखते हैं, उन्होंने कहा कि तुम बगदाद में जो है
ये गौसे आदम है, गौसे आदम है, गौसे आदम है बोलते हैं। इतने पूरे तगयुरात पेश आ गए, गौसे आदम कुछ भी नहीं किए, खामोश हाथ बन के रह गए। फिर वो गौसे आदम वो कौन लोग हैं जिनको जाके समंदर के अंदर अपना कंधा दे के किसी कश्ती को रोक दिए, फलां को जाके क्या कर दिए तुम लोग बोलते हैं, बोल के उन्होंने बात की। तो वो बात कहते हैं उन्होंने, जो रजवी साहब उनकी जबान से क्या निकला, अल्लाह सुबहान व तआला भी क्या भी नहीं करा बोल के अल्लाह के खिलाफ जो है अल्लाह तबारक व तआला से कुछ गलत बात उन्होंने बोल दी, जिसका तस्करा पूरे तौर पर मैंने आपके सामने नहीं कर रहा। तो आदमी तैश में आ जाता है तो अल्लाह सुबहान व तआला को कुछ भी बोल देता है, मा कदरुल्लाह हक्का कदरी, आप इसे अंदाजा करें। तो वो भी जो है जो नौफल भी ऐसा ही बोल दिया, तो फिर जो है उसके साथी लोग जो है कूद पड़े, उन्होंने 20 आदमियों को हरम के अंदर कत्ल कर दिया। तो फिर उसके बाद उनको सुकून हो गया कि हमने बहुत सारे लोगों को कर दिया है, जो बच गए, जो जख्मी हो गए भाग गए। और फिर जो है बनू खुजा के सरदार अम्र इब्ने सालम वो क्या किए, फिर जो है फौरन 40 आदमियों का ग्रोह लेके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, और जो है वहां उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लम से मुलाकात की। जब यहां लड़ाई चल रही थी तो उस वक्त ही उधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ के हालात का कुछ अंदाजा अल्लाह सुबहान व तआला के तरफ से करा दिया गया था, और आप खामोश थे, आपकी खामोशी कुछ लोगों को जो करीब लोग थे उनके बर्दाश्त के बाहर थी। और आप घर में आए, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से अर्ज किया, जिसको तबरी रहिमहुल्ला ने भी रिकॉर्ड नोट किया है, वो कहते हैं कि लड़ाई जंग के लिए जाने के लिए आप तैयारियां शुरू कर दो, कहाँ जाना है, किधर जाना है, कब जाना है, किस इलाके में जाना है, दुश्मन कौन है, कुछ भी नहीं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक किस्म की खामोशी तारी थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अजीम शान स्ट्रेटजी तैयार करने के अंदर मशगूल थे। हत्ता के रसूलुल्लाह सल्लम के करीबी लोगों में सबसे बड़े करीबी इंसान कोई हो सकते तो अबू बकर सिद्दीक थे, और उनको भी इसके बारे में मालूम नहीं था। फिर जब खुदा के ये लोग 40 आदमी आए, तो फिर लोगों ने इसके बारे में फिर बातचीत करने लगी, मदीने के गलियों में कुछ बातें इधर उधर होने लगी। तो फिर जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बात को कंफर्म करना चाहते थे, यानी यकीन में बदलना चाहते थे, लिहाजा आपने एक जमात भेजी कुरैश के लोगों के पास, और यकीन हो गया कि उन्होंने इनको कत्ल किया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 शर्तें वहां रखी। शर्त ये थी, जो मकतूलीन हैं जिनको तुमने कत्ल किया उन लोगों का फिदिया दे दो, उनकी दियत दे दो। दूसरी चीज शर्त थी बनू बकर जिन्होंने इस काम को अंजाम दिया है उनसे ताल्लुकात मुनक़ते कर लो, और तीसरी बात थी दो मुआहिदे को कल अदम शुमार करके ऐलान कर दो कि भाई फम बिज इलेना, हमारे मुआहिदे को हमारे तरफ वापस। तो कुरैश के लोग क्या किए, एक मीटिंग किए, उन्होंने फैसला किया कि खली वली जाने दो, नो मुआहिदा, ये दियत कौन दे सकता, ये कौन क्या कर सकता बोल के उन्होंने अमलों में से एक नालायक के किसी के मशवरे को लेकर जो है ऐलान कर दिया, और उनके साथ ही रसूल सल्लम के आदमियों को भेज दिया कि माहिदा कैंसिल। अब रसूल सल्लम को यकीन हो गया कि माहिदा खत्म हो गया है, तो यहाँ उस बात पर यहाँ अब क्या सीरियस एक्शन रसूल सल्लम लेते नहीं मालूम। फिर ये लोग जब टीम निकल गई तो कुरैश के लोगों ने दोबारा सोचा, और उन अपने वो अपने बुजुर्ग जो थे अबू सुफियान उनके लीडर थे, उनको जो है मक्का भेज मदीना भेज दिया। और मदीना आने के बाद उनके साथ जो कुछ हुआ आप जानते हैं कि वो उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर में गए, और वहां जाने के बाद रसूलुल्लाह सल्लम की जो एहतराम उन्होंने देखा उम्मे हबीबा कर रही हैं, और उन्होंने यहां तक कह दिया कि आप नजस हैं और रसूलुल्लाह सल्लम के बिस्तर पर बैठने के काबिल नहीं है बोलकर बाप को जो है उनका शक्ल दिखा दी, उनकी शक्ल दिखा दी। जब बेटी के पास बात नहीं चली तो अबू बकर के पास आए, क्या अबू बकर के पास चलेगी बात, फिर बात उमर के पास आई, उमर ने तो बोला हमसे कुछ नहीं भाई, तुम इस मामले के अंदर तुम देख लो। अली के पास आए, अली के पास भी बात नहीं चली, फातिमा के पास आए वहां भी बात नहीं चली, अरे हमारी बात कोई नहीं सुन रहा है यहाँ पे, रसूलुल्लाह सल्लम खामोश हैं कुछ नहीं बोल रहे हैं, मुद्दत बढ़ाने आए हो आप, मुआहदे का टाइम बढ़ाने आए हो,
इस तरह की बातें हो रही है, दक्ष जुमला नहीं हो रहा है। तो फिर वो जो है अपना सा मुंह लेकर वापस चले गए और पूरे मक्के के अंदर किस्म का सन्नाटा छा गया कि नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है, उनको नहीं मालूम था। दूसरी जानिब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, एक 10 आदमियों के टोली को अबू कतादा रजी अल्लाह तआला अन्हु की निगरानी के अंदर क्या किया, मक्का के मुखालिफ डायरेक्शन के अंदर भेज दिया, भाई तुम इधर चले जाओ, ताकि लोगों के अंदर ये खिसा रसूल सल्लम जो है उनके नफ्सियात को सुकून देने के लिए कि ऐसे टोलियां रसूल सल्लम सरिये भेजते ही रहते हैं, ऐसा रवाना हुआ मगर बात ठंडी हो जाए, जरा नरम पड़ जाए, लेकिन बात नरम होने का मामला नहीं थी। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या किए, एक अहम काम किए और ये पहली बार, और मौजूदा स्ट्रेटेजी के अंदर ये चीज आकर चल रही है, मदीना से बाहर कोई भी खबर नहीं गए जैसा तमाम रास्ते सील कर दिए, अपने तरफ से कई जासूस को मुकर्र कर दिए, इन जासूसों के ऊपर उमर बिन खत्ताब को जो है मुशरिफ बना दिए, और ये लोग कोई आदमी जा रहा है यहाँ से उसके बारे में कौन कैसा किस रास्ते से गुजर रहा है क्या खबर है उसके पास है ये चेक करना शुरू कर दिए। फिर ऐसा चल रहा था तो इस असना में एक ऐसा वाकया पेश आया जो वाकई रसूल सल्लम के कुछ सीक्रेट्स लीक होने के चांसेस पेश आ गए थे, जो हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह तआला अन्हु के जरिए से वजूद में आई। उन्होंने कुछ मुनाफे का अपने सोशल बेनिफिट का ख्याल करते हुए मदीना मक्का से मदीना जाने वाली एक औरत के जरिए से कुछ इंफॉर्मेशन चिट्ठी लिखकर भेजी थी और ये इन जासूसों से निकल गए, वो औरत उन जासूसों से निकल गई, मगर सात आसमानों पे जो बैठा हुआ है वो अपने रसूल के साथ है। उसने फैसला किया कि फौरन रसूल को खबर किया जाए, उनको बतलाया जाए और उनको इन्फॉर्म किया जाए कि वो लेटर कहाँ तक पहुंचा है। ये पूरा इन्फॉर्मेशन आया, रसूल सल्लम ने अली रजी अल्लाह तआला को, जुबैर रजी अल्लाह तआला को, कुछ और लोगों को इकट्ठा किया, चार आदमियों को, और फौरन बतलाया कि फला जगह रोजतुल खाख नाम की जगह है, तुम वहां जाने तक वो औरत वहां पहुंची रहेगी और तुम उसके पास जाओ, उसके पास इंफॉर्मेशन है, उस इंफॉर्मेशन को लेके आओ। और ये लोग जो है गए, उसको पकड़ा, वो लड़की औरत झूठ बोल रही थी, फिर उसके बाद जो है उन लोगों ने उसको डराया धमकाया, इंफॉर्मेशन वापस किया, वापस करने के बाद जो कुछ उसके पास चिट्ठी थी अभी तक वो ओपन करके उसने देखा नहीं था, कोई मैसेज रिवील नहीं हुआ था, तो वो मैसेज चिट्ठी आज इट इज लेके वापस आ गए और मदीने से मक्के की तरफ जाने के लिए कोई खबर तैयार नहीं अवेलेबल नहीं थी और सब कोई सोना सोना मामला था, जा रहे थे। इधर दूसरी जानिब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लश्कर को तैयार कर लिए और जो 740 आदमी जो है उजा के आए थे वो तो शरीक ही थे, मदीना के लोगों के अंदर भी ऐलान की बात हो गई और मदीना के वाले के लोग भी तैयार होके निकल पड़े और फिर तेजी से जाने लगे। और अब ये लोग कहाँ जा रहे हैं, मुहाजिरीन इसके अंदर बहुत ज्यादा हैं और मक्का जा रहे हैं, अपने घरों को जा रहे हैं, अपने छोड़े हुए माल के पास जा रहे हैं, अपने छोड़े हुए रिश्तेदारों के पास जा रहे हैं, अपने छोड़े हुए ताल्लुकात के अंदर जा रहे हैं। तो इस तरह जमात दर जमात लोग उमट कर आए और कई कबाइल जो रसूल सल्लम के जो है हलीफ बने हुए थे उनके लोग आए, तो इस तरह एक बड़ी जमात जो 10,000 की जमात थी, पहली मरतबा रसूल सल्लम के हाथ में इतना बड़ा लश्कर था, ये लोग जो है मदीने की तरफ मक्का की तरफ रवाना हो गए और चल रहे थे। और जो है एक जगह खदीद नाम की जगह थी जहाँ एक वाटर स्प्रिंग था, यानी लोगों के पानी पीने के जो है पानी का चश्मा था, वहाँ रमजान का महीना था और कुछ रिवायतों में 6 रमजान को आप निकले, किसी में कहा 10 रमजान को निकले, और उस तरह जो है रसूलुल्लाह सल्लम रमजान में जड़ बढ़ रहे थे, रोजे से थे, रमजान का और इसका ताल्लुक बढ़ गया बन गया। फिर उसके बाद जो है रसूलुल्लाह सल्लम खदीद में पानी खुद पिए, लोगों को हुक्म दिया कि भाई अपने रोजे को फिलहाल जो है तुम लोग रोक लो और उसको इफ्तार कर दो और इंशाल्लाह जो है हम बाकी उसको पूरा कर लेंगे। तो इस तरह लोगों ने भी रसूल सल्लम को देखकर जो है रोजा जो है अपना इफ्तार कर दिया। फिर मर्रुज़ज़हरान नामी जगह के अंदर जाके आपने पड़ाव किया, मर्रुज़ज़हरान के अंदर पड़ाव हुआ, रात का वक्त आया, रसूल सल्लम ने लोगों को बताया कि भाई जितने लोग हैं वो लोग अपने अपने चूल्हे जलाएं, अपनी अपनी आग लगाएं, ताकि मक्का के लोग उधर से जो तैयारियां कर रहे हैं या उनके आम तौर पर फैलने वाले जो जासूस होते हैं उन लोगों को पता चले कि एक बहुत बड़ी जो है चीज यहाँ हो रही है।
एक बहुत बड़ी आदत उनको नजर आए, तो उन्होंने इस तरह किया। तो लोगों ने इसके अंदर शिरकत की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है हिम्मत अफजाई हुई। फिर उसको बात चल ही रही थी कि वहां पे जो है अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु मक्का से अपनी फैमिली लेकर आके वहां पहुंच गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज्वाइन हुए। ये खुशी की बात थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। मगर पीछे से क्या हुआ, यहाँ जो है अबू सुफियान, बुदैल और सफवान बिन उमैया जैसे लोग जो है मक्के के बाहर निकल के, ये क्या हो रहा है, क्या कुछ तो नहीं हो रहा है, या फिर हम जाने के कुछ तो मालूमात हो, इस खिलाफ से वो लोग बाहर निकले थे और उनको जो है ये चरागा अट्रैक्ट किया और वो लोग जो है मर्रत जहरान में आ गए। जब आ गए तो लोग जो है अबू सुफियान को पकड़ने में कामयाब हो गए। सबसे पहले अब्बास रजी अल्लाह तआला उनको देखा और उसके पास जाके, बाबा इधर उधर घूमने की जरूरत नहीं, मेरे पास आ जाओ बोल के उन्होंने उनको अपने साथ ले लिया। फिर उसके बाद ये मौका था कि अब्बास रजी अल्लाह तआला उन्होंने अबू सुफियान के सामने इस्लाम पेश किया और बतलाया कि अब तुम ताखिर मत करो, तुम्हारे लिए या तो इस्लाम कबूल करना है या तो फिर जो है अपना सर गर्दन से अलग कर देना है, ये जो रहे या तुम्हारी, इसलिए बेहतर है कि तुम अपने बारे में सोच लो। तो अबू सुफियान ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का मौका मांगा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगले दिन से मुलाकात की बात इजाजत दे दी और मुलाकात हुई। मुलाकात में रसूलुल्लाह सल्लम ने भी उनको इस्लाम की दावत दी। तो इस्लाम की दावत देने के बाद अबू सुफियान के दिल के अंदर खिदम की नरमी पैदा हुई और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो यकीन अच्छी बात थी। और अबू सुफियान चूंकि अभी इस्लाम कबूल किए, मगर ये अबू सुफियान वही हैं जो कारवान बदर के टाइम के अंदर भी थे, बाद में वो जंगे ओहद के अंदर भी वो सिपा सालार थे, जंगे फिर जो है अहजाब में भी वो सिपा सालार थे, और फिर कई कई चीजें वो इस्लाम की दुश्मनी में कर चुके हैं। तो उनके दिल के अंदर एक किस्म की सख्ती थी और उस सख्ती को जो है खत्म करने की कार्रवाई होने लगी। तो फिर अबू सुफियान जो है को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया अब्बास को कि अबू सुफियान को ऐसी जगह जाकर ले जाके ठहरो जहां वो हमारी शौकत को देख सके। तो फिर जो है जब ये अगले दिन ये लश्कर रवाना हुआ मक्के की तरफ, तो एक ऊंचे जगह के अंदर अब्बास ने वो उनको लेकर खड़े हो गए और फिर वहां से वो शौकत दे रहे थे। टोलियां गुजर रही थी खालिद बिन वलीद की निगरानी में बड़ी तेजी के साथ, उनको जो है चूंकि पीछे लेके सिर्फ निचले हिस्से से जो है अटैक करना था मक्के के ऊपर, तो इसलिए वो आगे निकल रहे थे। फिर उसके बाद अबू बैदा रजी अल्लाह तआला अनु की निगरानी के अंदर एक टीम चल रही थी। फिर उसके बाद जो है साद बिन उबादा रजी अल्लाह तआला अनु की निगरानी में एक टीम चल रही थी, और फिर इस असना में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अलग टीम चल रही थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलग टीम अलग ही हैसियत से उनका पिरावा था, उनका जो है लड़ाई का जो है जो हथियार पहनने का अंदाज था और उन लोगों का दबदबा ही अलग था। जब इसको जो है अबू सुफियान ने देखा तो इनके लोगों को जो उस टीम में थे उनको पहचान नहीं सके। उन्होंने पूछा ये अजीब लोग है यार, ये क्या क्या पहन रखा है, ये कौन है? तो अब्बास ने कहा कि ये है तुम्हारा भतीजा है भाई, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो अबू सुफियान ने कहा तुम्हारे भतीजा, यानी अब्बास के बाप से बात कर रहे हैं अबू सुफियान, तुम्हारे भतीजे को जो है बड़ी शान और शौकत मिल चुकी है। तो अब्बास ने जवाब दिया ये शान और शौकत मेरे भतीजे को उनकी रिसालत और नबूवत की वजह से मिली है। सुभान अल्लाह, एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा रिसालत और नबूवत के साथ है। ये उस जमाने के पहले अलजीरुल अव्वल जिसको हम कहते हैं वो पहचानते थे, आज भी हमें उसे पहचानने की जरूरत है। और जिन लोगों ने इस बात को नहीं माना वो लोग बिदअतों के अंदर, खुराफात के अंदर, मनमानी चीजों के अंदर, ज़ईफ हदीसों को, मौजू चीजों को, बनावटी चीजों को लेकर जो है दीन को बिगाड़ने के अंदर कदम बढ़ा दिए, तो ये अलग मौजू है। फिर उसके बाद लश्कर के पास देख रहे थे ये लोग जब निकल गए तो पीछे से जो है लश्कर के अंदर क्या हो रहा था, साद बिन उबादा रजी अल्लाह तआला की टुकड़ी आई तो वहां कह रहे थे के अल्योम यौमुल मलहमा अल्योम तुस्तहलुल काबा, वो कह रहे थे जोश के अंदर
कि आज तो मलहमा है। हम लोग जानते हैं यहाँ मलहमा, हमारे अतराफ हर घर की बाजू में एक मलहमा मौजूद है, जिसको बुचरी गोश्त का दुकान बोलते हैं। गोश्त को काट के टुकड़े बुकड़े कर देते हैं, ऐसा बोल के मलहमा बोलते हैं। उस जमाने में लड़ाई को जो है वो लोग मलहमा बोलते थे, इन्हें लड़ाई के अंदर बहुत कुछ आज कुछ हो जाने वाला है, इस तरह वो कह रहे थे। तो अबू सुफियान फौरन अब्बास को पॉइंट आउट किए, बोला ये क्या बोल रहे भाई, आज तो हमें तुम बोलना चाहिए कि हम काबे का एहतराम करेंगे, काबे की इज्जत बढ़ाएंगे। तो ये बात रसूलुल्लाह सल्लम के पास पहुंची, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोटिस लिए और अबू सात बिन उबादा रजी अल्लाह तआला को जो है हटाकर, वो जो डंडी थी वो जो है जुबैर बिन अवाम रजी अल्लाह तआला के हाथ में दी। फिर बात आगे बढ़ी और अब्बास ने कहा ये काम करो सूफी अबू सुफियान, तुम फौरन दूसरा रास्ता पकड़ो, तेजी से मक्के में चले जाओ और मक्के के अंदर लोगों में ऐलान करो कोई ऐसी हालत पेश ना आए, पेश ना करे जिसके वजह से वो उनको जो है अपने हाथ से जान धो हाथ धोनी पड़े। ये बात अच्छी लगी अबू सुफियान को, वो फौरन अपने ऊंटी ऊंटनी को दौड़ाए, मक्के में पहुंच गए, मक्के के अंदर ऐलान करे, बोला अरे साथियों आज हमारे लिए कोई फायदा नहीं है, लोग अपने अपने घरों के अंदर जो है जाओ अपनी हिफाजत कर लो, कोई ऐसी वैसी हरकत नहीं, बोल के ऐलान कर दी। वो करते बात उनकी बीवी वहां बाजू में थी, उनको बहुत गुस्सा आया, अरे हर मरतबा लड़की लड़ाई की बात करते हो, झगड़े की बात करते हो, तोड़फोड़ की बात करते हो, अब ये थेटे अमन के प्यार की बात कैसे आ गई। वो गुस्सा आके हाथ घुमा के पकड़ा तो ये अबू सुफियान के मूछ उसके हाथ में आ गए, वो मूछ पकड़ के खींच के उनको गिरा दिया। फिर उसके बाद जो है उनको जो है काफी बेइज्जती की गई, फिर भी उनकी बात सही थी क्योंकि वो मुसलमान हो चुके थे। और दूसरी जानिब खालिद बिन वलीद मक्के में दाखिल हो गए, शरपसंद अनासिर उनके सामने जो खड़े हुए उनमें से 12 आदमियों को जो है उन्होंने जहन्नम रसीद कर दिया और मुसलमानों के 2 आदमी शहीद हुए और वो अपना झंडा लेते हुए मदीने के मक्के के अंदर दाखिल हुए। और इधर उसके जो है अबू बैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु रसूल सल्लम की टोली के साथ मक्के के अंदर दाखिल हुए, उधर जुबैर इब्न अवाम रजी अल्लाह तआला अन्हु वहां पहुंच गए जहां आज मस्जिद फतह मौजूद है, और वहां उन्होंने इस्लाम के झंडे को, कामयाबी के झंडे को गाड़ दिया और मुसलमानों के अंदर ऐलान कर दिया कि पूरा मक्का हमारे गिरफ्त में है, हम जो है अब उसको हासिल कर लिए हैं, कामयाब हो गए। और उससे पहले ऐलान कर दिया गया कि अबू सुफियान के घर में जो दाखिल हुआ वो अमन पाएगा, जो आदमी अपने घर के दरवाजे बंद कर लिया वो अमन पा लेगा, जो आदमी अपने हथियार डाल दिया वो अमन पा लिया, जो आदमी काबेतुल्ला के अंदर अपने आप को छुपा लिया वो आदमी अमन पा लिया। इस तरह जो ऐलानात हुए थे, ये ऐलानात का फायदा उठाते हुए लोग अपने अपने हथियारों को फेंक के मक्के के बाहर जो लोग भाग सकते थे भाग के अपनी जान बचा लिए और मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में आ गया। और इस मरतबा पहले के जैसा मामला नहीं था, कभी रसूलुल्लाह सल्लम उस जमीन पे चलते थे मगर अमन नहीं था, सुकून नहीं था, चैन नहीं था, मगर अब यहाँ के सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इस तरह मक्का की पूरी कामयाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में आ गई। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, आराम किए बगैर वह जिस जगह में झंडा लगाए थे, मस्जिद फतह आज मौजूद है जैसा कि मैंने जिक्र किया, वहां से निकले, काबेतुल्ला की तरफ आए, अपने ऊंटनी के ऊपर बैठे और आपके हाथ में एक छड़ी थी और काबेतुल्ला के पास देखा 360 बुत खामोशी से बैठ के क्या क्या लुत्फानंदोज हो रहे थे। आपने एक एक को धक्का मार के अपनी छड़ी से निकाला, गिराया और आप जबान से कह रहे थे कुल जा अल हक व जहक अल बातिल इन अल बातिल कान ज़हूका, तो ये जो है हक आ चुका है और बातिल को अपना मुंह मोड़ के भागने का वक्त आ चुका है, तो यकीनन उसको जाना ही है। फिर उसके बाद अपने बुतों को गिरा दिया, बुतों को हटा दिया गया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबतुल्लाह का तवाफ किया, तवाफ करते वक्त देखिए ये लड़ाई के लिए आए थे, एहराम नहीं था, उसी कपड़े से जो है तवाफ कर रहे हैं। तवाफ जब खत्म हुआ तो फिर आप जो है 2 रकात नमाज अदा की मकाम पर, मकाम इब्राहिम पर, फिर उसके बाद जमजम की जियारत भी हो गई, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है काबतुल्लाह के अंदर दाखिल हुए, अपने साथ 2 बड़ी हस्तियों को रखा। आप गेस कीजिए कौन के कौन थे वो लोग, एक बिलाल, दूसरे
उसामा, दोनों गुलाम एक जमाने में, लेकिन हमारे पास हमारे सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, ईमान के अलमबरदार, उनको साथ लेकर अंदर दाखिल हुए। फिर अंदर आप नमाज अदा की, फिर दरवाजे की तरफ घूमे, दरवाजा खुला था, आप वहां खड़े होकर लोगों से खिताब फरमाए और खिताब के अंदर बहुत सारी चीजें बताई। वो मुख्तसर बात खत्म किए, उन्होंने पूछ बताया, या माशर कुरैश इन्नल्लाह अज़हब अनकुम निखवत अल-जाहिलिया, ये जाहिलियत की तुम्हारी निखवत थी, तुम्हारी अकड़ थी, उसको अल्लाह सुभान व तआला गर्क कर दिया। अपने बाप दादा के नाम पर तुम लोग उछलते थे, उस उछलने कूदने को फुदकने को अल्लाह खत्म कर दिया। अन्नास मिन आदम, आदम मिन तुराब, आदम के औलाद हो, आदम के औलाद बने रहो। एक नसीहत दी, लोग और से बात सुन रहे थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अब बताओ, इन्नी अकूल लकुम या माशर कुरैश मा तरौना अन्नी फाइलुम बिकुम, ऐ कुरैश के लोगो, अब बतलाओ मेरे को, तुम मेरे से क्या उम्मीद करते हो, क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे साथ कैसा बर्ताव करूंगा। कुरैश के लोग जो है बेचारे सहमे हुए थे, डरे हुए थे, और उनके जबानों से सिर्फ एक ही चीज हो सकती थी कि अच्छी उम्मीद करते हैं, आप शरीफ इंसान हैं, आपके बाप दादा शरीफ हैं, आपका दीन शरीफ शराफत वाला है, आपकी तालीमा शरीफ शराफत से बड़ी बड़ी हैं, इसलिए हम आज अच्छा बर्ताव करते हैं, तो मतलब हमें आप माफ कर दें। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी अकूल लकुम कमा काला यूसुफ, मैं वही बात कहता हूँ मेरे भाई यूसुफ ने जो कहा था, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, तुम्हारे ऊपर आज कोई जुर्म बाकी नहीं रहा जिसका मुहासबा किया जाएगा। इधबू अंतुम तुलका, अब जाओ तुम लोग आजाद हो, इल्ला इल्ला वो 15 आदमी जिनके नाम आपने ऐलान कर दिया, जिसकी ब्लैक लिस्ट जारी हो गई, और फरमाया कि ये 15 आदमी जहां भी मिले उनका गर्दन पे उनका सर रखने के काबिल नहीं है, ये लोग उठा दो इनको। हत्ता के काबेतुल्लाह के अंदर पर्दे पकड़कर ये काबेतुल्लाह के लटक रहे हैं, तभी उठा दो। तो चूंकि लोगों को आजादी मिल गई, एमनेस्टी मिल गई, माफ कर दिया गया, लोग अपने अपने घरों को जा रहे हैं, मगर उसी वक्त हमारे भाई इन 15 आदमियों की तलाश के अंदर मौजूद हैं। उनमें से एक बंदा अब्दुल्ला बिन जो है खतल जो था खतल जो है वो काबेतुल्लाह के पास ही पर्दा पकड़ के पुकार रहा था। उसको जो है एक मुहाजिर ने देखा और उसका जो है सर कलम कर दिया। उसके बाद मखीस बिन सबाबा, फिर उस लिस्ट के अंदर 4 औरतें भी थी, उसके अंदर वहशी भी था, हिंद भी, हबार थी जो ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ऊपर बर्छा मारने वाला हबार भी था, अब्दुल्ला बिसरह भी था। अब्दुल्ला बिसरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े एतमाद से उस बंदे को जो है वही लिखाने के लिए रखे थे। चंद दिन लिखने के बाद उसको ख्याल आने के लगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अच्छा मैं खुद लिखा देता हूँ, मैं उसको जो है ये क्या क्या कर दिया। और बहुत सारे लोग थे, और इनमें से 4 आदमी जो अब्दुल्ला कतल जिसका नाम आया था वो कतल हुआ, और 3 आदमियों को छोड़ कर 4 आदमी कतल हुए, बकिया 11 आदमी जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के दरिया जब जोश में था उस वक्त सामने आए, और उन्होंने अपने आप को सरकार के सामने पेश किया और माफी मांगी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को बख्श दिया, उनको माफ कर दिया, क्योंकि ये माफ करने का टाइम था। फिर इस तरह जो है ये बात यहाँ इस तरह कामयाबी पूरी हो गई, मक्का हाथ में आ गया। और मिशन के अंदर जो अहम चीज नोट करने की ये थी, आखिर में वक्त भी ज्यादा होना चाहता है, तो जो है वो ये है कि हम अमन पसंद लोग हैं, हम सलामती वाले लोग हैं, हम कत्ल गारतगिरी पसंद नहीं करते हैं। हमारे को कत्ल गारतगिरी करने पर तुमने मजबूर किया था, हमको मार लड़ाई पर तुम लोगों ने आमादा किया था,
और हमको इस तरह के शक्ल इख्तियार करने के लिए तुमने आमादा किया था। आज जब अल्लाह सुभान व तआला के हुक्म से हम यहाँ आए हैं और अल्लाह तबारक व तआला के शुक्र के साथ हम तुम्हारे सामने खड़े हैं, रावी बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में दाखिल हो रहे थे, ऊंट पर बैठे हुए थे, दुनिया के सबसे अजीम शान शख्सियत ऊंट पर बैठकर मक्के में दाखिल हो रहा था और वो सर झुकाए हुए था, लेहया मुबारक जो है ऊंट को लग रहा था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुभान व तआला का शुक्र अदा कर रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लम इतने अच्छे तरीके के साथ उनसे बर्ताव करके एक मामले को रफा दफा कर दिया और आखिर में जो है 2 मिनट का वक्त चाहता हूं, बात खत्म कर देता। ओके, 2 मिनट बस। तो वो ये है, अब हम लास्ट में जो है एक बात बताना चाहता हूं, वो ये है कि आप भी मेरे साथ गौर कीजिए, जंगे बदर के अंदर रसूलुल्लाह सल्लम खड़े हुए, लोगों से क्या बोल रहे थे, अय्युहन्नास अशीरू, लोगो मशवरा दो। मुहाजिर बोल रहे थे हम तैयार हैं तलवार खींच के, रसूलुल्लाह सल्लम बोल रहे थे अय्युहन्नास अशीरू, भाई अंसार के लोग किधर है यार, तुम पूछ रहे थे क्यों, लोगों को जरूरत थी। उहद के मैदान के अंदर लोगों से मशवरा पूछा, मदीने में लड़ेंगे बाहर जाके लड़ेंगे, लोगों ने कहा बाहर जाके लड़ेंगे, रसूलुल्लाह सल्लम उनके मशवरे के लिए बाहर जाकर लड़े। फिर रसूलुल्लाह सल्लम के दंदाने मुबारक शहीद हो गए, आपने बर्दाश्त कर लिए। अहजाब के मामले में लोगों ने मशवरा दिया कि हम गड्ढा खोदेंगे, खंदक खोदेंगे, रसूलुल्लाह सल्लम खंदक खोदने के अंदर हाथ बटा रहे थे, धूल ऊपर पड़ रही थी, डस्ट पड़ रहा था, उसको बर्दाश्त किए। मगर आज रसूलुल्लाह सल्लम के साथ 10,000 की लश्कर थी और पूरी पूरी स्ट्रैटेजी खामोशी के साथ अपने बनाई और आराम से कम खून बहाते हुए मक्के के ऊपर कामयाबी हासिल कर ली और इस्लाम के झंडे को ऊंचा कर दिया और ये कर दिया। और ये कामयाबी रमजानुल मुबारक के महीने में अल्लाह ने इनायत किया और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र हम बजा लाए। एक मुसलमान की हैसियत से इसमें जो इबरतें रखी हैं उनको पकड़ने की कोशिश करें। वाकये के अंदर पाए जाने वाले चीजों पे कई मवाकिफ हैं, मगर हम जो सूरत के अंदर तस्वीर में देख रहे हैं और सामने जो है हमारे फतह भाई बैठे हैं, आपकी फतह की स्टोरी खत्म करो, हमारे फतह जारी करेंगे बोल रहे हैं लगता है, तो इस वजह से अपनी बात को मैं खत्म कर देता हूँ। जज़ाकुमुल्लाह खैरन, बारकल्लाहु फीकुम, इंशाल्लाह तफद्दलु, कोई छोटा मोटा सवाल है तो फिर इंशाल्लाह मदद करेंगे। जी जी।